हेलो टू ऑल ऑफ यू, वेलकम टू माय चैनल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज की सिचुएशन को देखकर, इस कोरोना काल को देखकर हमें अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है, हमें अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना है। आज जो सिचुएशन हो रही है उसके अकॉर्डिंग हमें हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करना है, उसे बढ़ाना है। माना कि वैक्सीन आ गई है, बट हमें तो हमारी तरफ से पूरा ध्यान रखना है। हमें हमारा मास्क पहन के कहीं भी जाते हो मास्क पहन के जाना चाहिए, और हमें इसी तरह से हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाना है। तो आज मैंने घर पे काढ़ा बनाया था, तो सोचा आप सभी के साथ में इसकी रेसिपी शेयर करूं। चलिए देखते हैं कि इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं। ये सभी इंग्रेडिएंट्स मैंने निकाल कर रखे हैं। ये सभी हमारे घर पर अवेलेबल रहते हैं, ऐसा कोई इंग्रेडिएंट्स नहीं है जो कि आपके घर पर अवेलेबल ना हो। तो हम एक एक से सभी इंग्रेडिएंट्स देखते हैं और इसके मेडिसिनल यूजेस भी देखते हैं कि क्या क्या यूजेस होते हैं इसके। सबसे पहले हम बात करेंगे दालचीनी की। ये दालचीनी हम लोग गरम मसाले में यूज़ करते हैं, अधिकतर सब्जियों में हम लोग दालचीनी का यूज़ करते हैं। ये दालचीनी आप सभी के घर पे अवेलेबल रहेगी, ठीक है। इसके बहुत सारे मेडिसिनल यूजेस है, जैसे कि ये हमारी थ्रोट पेन को रिलीव करने में यूज़ होता है। माइग्रेन में हम लोग इसे यूज़ करते हैं, हेडेक में यूज़ करते हैं। नाउ नेक्स्ट इज काली मिर्च। इसके भी बहुत सारे मेडिसिनल यूजेस है, और यहाँ पे मैंने काली मिर्च को थोड़ा सा इसे क्रश करके रखा हुआ है। आपको ज़्यादा क्रश नहीं करना है, इसका पाउडर नहीं बनाना है, आपको इतना क्रश करना है कि ये 2 भागों में डिवाइड हो बस। काली मिर्च के भी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे इसके बहुत सारे मेडिसिनल यूजेस है। ये मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करता है, जिस वजह से क्या होता है वेट लॉस में भी इसका यूज होता है। कफ और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम में भी इसका यूज होता है। और आजकल जो भी हो रहा है, जैसे कि नॉर्मल कफ भी है तो आप इस काढ़े को यूज कर सकते हो, है ना। और काली मिर्च का यूज बहुत टाइम पहले से किया जाता है, जैसे कि कई बार जैसे हम लोग सुंदरकांड वगैरह पढ़वाते हैं या फिर हम लोग रामायण करवाते हैं, तो हमारे जो आते हैं जो पढ़ते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, काली मिर्च और गुड़ का मिश्रण बनाते हैं और उसे लेते हैं ताकि उन्हें पढ़ने में कोई प्रॉब्लम ना हो। उनके गले में खराश रहती है या फिर किसी को कुछ प्रॉब्लम, तो वो लोग इसका यूज करते हैं। तो इसका यूज पहले से भी होता रहा है। नाउ नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इज इलायची। ये हम लोग सभी हमारे दाल में यूज करते हैं। और यहाँ पे मैंने इलायची का पाउडर, इलायची को थोड़ा सा ऐसे पीस कर रखा हुआ है, इसे थोड़ा सा क्रश करके रखा हुआ है, और 2 साबुत इलायची भी रखी है। आपको ये भी यूज करना है। इसके भी बहुत सारे यूजेस है, कफ में यूज होती है। नाउ नेक्स्ट इज लौंग। लौंग के बहुत सारे यूजेस है, हम लोग कफ में यूज करते हैं, डेंटल का प्रॉब्लम में भी हम इसे यूज करते हैं। लौंग अस्थमा में भी यूज की जाती है, कफ में भी यूज की जाती है, और इसे हम लोग पेट दर्द के लिए भी ले सकते हैं। नाउ नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इज तेज पत्ता। इसका ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है इसकी। ये हम लोग टाइप 2 डायबिटीज के लिए भी इसे यूज कर सकते हैं। हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल अगर आपका है तो उसके लिए भी आप लोग इसे तेज पत्ते को यूज कर सकते हैं। अगर आपको पाचन से जुड़ी हुई कोई समस्या है तो आप इस तेज पत्ते को यूज कर सकते हैं। ये है अजवाइन। अजवाइन में आपको 1 चम्मच लेना है, और इसका मेडिसिनल यूज ये है कि ये डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। और अगर आपको कफ है तो उसके लिए भी ये यूज किया जाता है। आप इसका यूज इस तरह से भी कर सकते हैं कि आप स्टीम भाप लेने के लिए भी अजवाइन को यूज कर सकते हैं। आप पानी में थोड़ी सी अजवाइन ऐड करोगे और उससे स्टीम लोगे तो आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। नेक्स्ट इज टर्मरिक। इसका बहुत सारे यूजेस है। ये मेनली एंटीबैक्टीरियल एजेंट होता है। इसमें करक्यूमिन प्रेजेंट होता है जो कि एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी शो करता है। नाउ दैट इज जैगरी, गुड़। इसका भी बहुत सारे मेडिसिनल यूजेस है, और ये हम अधिकतर घरों में यूज करते हैं। और ये क्या करता है, डिटॉक्स करता है हमारी बॉडी को। ये टॉक्सिन्स को हमारी बॉडी से बाहर निकालने में हेल्प करता है।
ये है जिंजर। जिंजर आप सभी को पता है अदरक, अदरक का मैंने यहाँ पे यहाँ मैंने अदरक को कीस कर रखा हुआ है। इसके भी बहुत सारे मेडिसिनल यूजेस है। ये डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है। ये आपके वेट लॉस में भी यूज किया जाता है। नाउ दिस इज अवर लास्ट बट वेरी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, दैट इज तुलसी। तुलसी बहुत सारे यूजेस है इसके, एंटीऑक्सीडेंट एंड एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी भी देता है ये। यहाँ हमने अभी सारे इंग्रेडिएंट्स के ये मेडिसिनल यूजेस भी देख लिए और हमने सभी इंग्रेडिएंट्स भी देख लिए। अब आपको बनाना है काढ़ा। तो काढ़ा बनाने के लिए आपको चाहिए 2 ग्लास ऑफ वाटर। यहाँ मैंने वाटर भी निकाल के रखा हुआ है 2 ग्लास में। यहाँ मैंने गैस चालू कर ली है। अब मैं इसके ऊपर ये रख दूंगी बाउल। देन इसमें हम ऐड करेंगे हमारा पानी। 2 ग्लास आपको वाटर ऐड करना है इसमें। देन थोड़ा सा गर्म हो जाए, ये थोड़ा सा बॉईल हो जाए, देन फिर हम इसमें हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। आपको अभी थोड़ी हाई फ्लेम पर रखना है। ये देखिए यहाँ पर हमारा पानी बॉईल होना स्टार्ट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दालचीनी। यहाँ आपको दालचीनी के 2 टुकड़े डालना है। ये मैंने दालचीनी के 2 टुकड़े ऐड करे हैं। नाउ अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च, जो कि हमने क्रश करके रखी थी। आपको इसका पूरा पाउडर नहीं बनाना है, आपको इसे सिर्फ क्रश करना है। और आपको यहाँ पर आपकी फ्लेम मीडियम फ्लेम पे रखना है, फ्लेम कम करना है। देन अब हम इसमें डालेंगे हमारी लौंग। मैंने 4 लौंग ली थी, ये मैं इसमें लौंग ऐड कर रही हूँ। नाउ अब हम इसमें डालेंगे इलायची। ये मैं इलायची डाल रही हूँ, जो कि मैंने पाउडर फॉर्म में ली थी। आपको 2 इलायची डालना है इसमें। आप ऐसे भी ऐड कर सकते हो, साबुत भी ऐड कर सकते हो, और आपको इसको अगर थोड़ा सा बारीक करके ऐड करना है तो आप वो भी ऐड कर सकते हो। नाउ अब हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन, जो कि हमने लिया है 1 चम्मच। यहाँ मैंने अजवाइन ऐड कर दिया। अब आपको यहाँ पे ऐड करना है जिंजर, जो कि मैंने उसे ग्राइंड करके रखा हुआ था। थोड़ा उसका पेस्ट नहीं बनाना है, आपको इसे ग्राइंड करके ही यूज़ करना है। देन अब हम इसमें ऐड करेंगे तेज पत्ता, 2 तेज पत्ता, और हमारी तुलसी। अब हम इसे थोड़ा सा बॉईल होने देंगे और इसे हम स्टीयर कर लेंगे। यहाँ मैंने इलायची के जो होते हैं छिलका वो भी ऐड कर दिया, क्योंकि इसकी भी एक प्रॉपर्टी होती है और इसमें भी इसका भी हम यूज़ कर सकते हैं। ये थोड़ा सा बॉईल होने लगा है। आपको दालचीनी की बहुत अच्छी खुशबू आएगी, बहुत मीठी मीठी सी खुशबू आती है दालचीनी की। नाउ अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा गुड़ और इसे हम मिक्स करेंगे। इसमें आपको जो हल्दी है, टर्मरिक है, वो अभी नहीं ऐड करना है। जब हम इसकी फ्लेम बंद कर देंगे, जब ये पूरी तरह से बॉईल हो जाएगा, उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है टर्मरिक। और गुड़ ऑलरेडी मीठा होता है, तो आपको इसमें शुगर ऐड करना नहीं है। अगर आपको हनी ऐड करना है तो आप हनी ऐड कर सकते हो। इसमें अगर आपको कड़ू नीम ऐड करना है, कड़वा नीम, तो आप उसकी भी पत्तियां ऐड कर सकते हो। उसकी भी बहुत एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी देता है वो भी। अब हम इसकी फ्लेम एकदम लो कर देंगे।
और इसे हम बॉईल होने देंगे। तब तक इसे बॉईल करना है जब हमने इसमें 2 ग्लास वाटर ऐड करा है, जब तक वो 1 ग्लास ना हो जाए तब तक हमें इसे बॉईल करना है। ये देखिए ये बॉईल हो रहा है। अभी हमें इसे और टाइम देना पड़ेगा इसे बॉईल होने के लिए। बीच बीच में आप इसे चेक कर लीजिएगा, इसे थोड़ा स्टीयर करना है बीच बीच में तरह से। ये देखिए यहाँ पे हमारा काढ़ा बॉईल हो रहा है, इसे हम थोड़ा सा स्टीयर कर देते हैं। इसे हम लो फ्लेम पे इसलिए इतनी देर तक बॉईल करते हैं ताकि हमने जितने भी इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो सब क्या हो जाए, उसका पूरा एक्सट्रैक्ट निकल जाए। मतलब पूरे उसके जो इंग्रेडिएंट्स है वो सभी क्या हो जाए, उसमें से निकल जाए, एक्सट्रैक्ट हो जाए। एक्सट्रैक्शन प्रोसेस हो रही है यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पे हमारा पूरा बॉईल हो चुका है और ये आई थिंक 1 ग्लास बच चुका है। तो अब हम इसमें इसकी फ्लेम को बंद कर देंगे। यहाँ हम गैस ऑफ करेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे टर्मरिक। ये हमने टर्मरिक लिया था और फिर हम इसे मिक्स कर देंगे। ये देखिए यहाँ हम इसे मिक्स कर देंगे। दैन फिर अब हम इसे फिल्टर कर लेंगे। यहाँ अब हम इसे फिल्टर कर लेंगे। तो यहाँ मैं इसे फिल्टर कर लेती हूँ। अगर आप लोग को प्रॉब्लम है अगर गर्म चीज़ों से, तो आप ज़रूरी नहीं है कि इसे इसी तरह से लें, आप इसे डाइल्यूट करके भी ले सकते हैं और इसे आप ऐसे भी ले सकते हैं। आप इसे थोड़ा सा डाइल्यूट करके इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करके भी ले सकते हो। तो या तो फिर ऐसा कर लीजिए थोड़े से अमाउंट में ही आप लीजिए इसे। ये हमारा बन चुका है काढ़ा, ये रेडी है। हमने 2 ग्लास लिया था वाटर और यहाँ पे हमारा 1 ग्लास ऑफ वाटर बचा है। थैंक यू।